जानलेवा कफ सिरप से हो रही है बच्चों की मौत। डेक्स्ट्रोमेथॉर्फिन हाइड्रोब्रोमाइड नामक इंग्रेडिएंट के ओवरडोज से भारत में काफ़ी बच्चों की मौत हो रही है। आज मैं आपको ऐसे कुछ आयुर्वेदिक उपाय बताऊंगा जिससे आप बच्चों की खांसी घर पे ही ठीक कर सकते हैं। पहला है, आपको अजवाइन और लहसुन को अच्छी तरह से भून लेना है और उससे आपको बच्चे की छाती का दिन में 2 बार सेक करना है। फिर है, आपको लेना है साबुत हल्दी, शुंठी और अगर बच्चा वो उम्र में बड़ा हो तो पिंपली। इनको अच्छी तरह से घिस के शहद के साथ आप दिन में 2-3 बार चटवाएँगे तो इससे बच्चों की खाँसी गायब हो जाएगी। और इस मौसम में अगर स्पेसिफिकली खाँसी हो रही है तो आपको ऐसा करना है कि अड़ूसे के पत्ते का रस और अदरक का रस थोड़ा शहद के साथ मिला के बच्चों को दिन में 2-3 बार पिलाना है। आप देखोगे कि बच्चे की सिर्फ खाँसी नहीं कम हुई है, बल्कि इस मौसम में बच्चे की इम्यूनिटी भी काफ़ी बढ़ गई है। थैंक यू।